अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम एक जगह सफ़र में गए थे। सफ़र के दौरान एक चीज़ मिली है, सोचा कि आप हज़रात को भी बतला दूँ। बहुत ही मुफीद चीज़ है, देखें वो क्या है। नाज़रीन, इस दरख्त को तो आप पहचानते होंगे, इसे फन्नस कहते हैं, ज़क्कूम कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा कांटेदार दरख्त है, ये बहुत ज़्यादा दरख्त लगे हुए हैं। इसको फल भी है, ये देखिए लाल लाल फल। ये फल खांसी के लिए बेइंतहा मुफीद है। आप इस फल को तोड़ लीजिए, बताइए आपसे मैं तोड़ दूँ। इस फल को आप इस तरह तोड़ लीजिए, इसके ऊपर कांटे रहते हैं, कांटों से बचते हुए इस फल को उतार लीजिए। आसानी ये फल उतर जाता है, लेकिन कांटे होते हैं नहीं। लो बताओ, ये फल आप इसको, चूल्हा जलता है हर घर में, चूल्हा जलने के बाद जो राख होती है, उस राख के अंदर इसको डाल लीजिए और इस फल को का रस निचोड़ लीजिए। बच्चों को पिलाइए आधा चम्मच, बड़े हजरात भी इसे पी सकते हैं 1 चम्मच 2 चम्मच। खांसी कैसी ही हो, पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे दूर हो जाती है। पन्नी में डालो, पन्नी में तो आपके हाथ ख़राब हो जाएगी। ये हमारे हाफिज़ ज़मीर साहब है, हमारा उस्ताद मोहतरम भी है। इन्हीं के साथ एक सफ़र में जाना हुआ, ये फल हमने तोड़ ली। यहाँ दिखे तो बहुत मुफीद फल है। तो नाज़रीन, ये फल का एक इस्तेमाल तो आपने सुन लिए। ये जो फल के पत्ते हैं, आप इसके कौले कौले पत्ते जैसे दिख रहे हैं, ऐसे किसी हथियार से, लोहे के हथियार से आप इसे तोड़ लीजिए और एक आंधी थैली या बोरी वगैरह में डालकर लकड़ी से उसे अच्छा कूट लीजिए। लकड़ी से अच्छा कूटने के बाद आप इसे तिलों के तेल में पका लीजिए। इसका रस निचोड़ लीजिए, इसके रस को तिलों के तेल में पका लीजिए। उसके बाद में जो तेल बचेगा, वो तेल चर्म रोग के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी है। देखो हाफिज़ साहब के हाथ में चुभ गए हैं, हाफिज़ साहब को खुजली आ रही। इसके फल पर भी बारीक बारीक कांटे होते हैं जो हाथों के अंदर चुभ जाते, इसलिए इसे बड़े एहतियात के साथ तोड़ने की ज़रूरत है। इसका ये जो कांटे दिख रहे हैं, अगर बदन में घुस जाए तो ये जिस्म को गला देते हैं, ख़राब कर देते हैं। थोड़ा जहरीला दरख्त है, लेकिन बेइंतहा मुफीद भी है। ये हमारे काम की चीज़ थी, हम इसे उतार ले रहे हैं। इस तरीके से आप देखिए, ऐसे पन्नी वगैरह में एहतियात के साथ डाल लीजिए। और भी नाज़रीन, इंशाअल्लाह किसी मौके पर इसके मज़ीद फ़वाइद हम बयान करेंगे। ये कुछ फल हम इसके तोड़ लेते। नाज़रीन, वीडियो कैसी लगा आपको, हमारी मेहनतें कैसी लग रही हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसे खूब शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और इससे फ़ायदा उठाएं। बच्चों के सर्दी के लिए भी, खांसी के लिए बहुत मुफीद है। खांसी कैसी हो, पुरानी से पुरानी खांसी का ये ख़ात्मा कर देता है। इसलिए आप इसे इस्तेमाल कर मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। बहुत ज़्यादा फल है इसको लगे, बहुत ज़्यादा फल है माशाअल्लाह। अगली मरतबा आकर इंशाअल्लाह हम यहाँ से मज़ीद तमाम के तमाम फल लेकर चले जाएंगे। आज के लिए इतनी ही काफ़ी है। चलते हैं नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऊपर भी आपको फल दिख रहे होंगे। चलते हैं, अस्सलामु अलैकुम।